सभी को नमस्कार। मैं वैद्य आलोक तिवारी। साथियों, आज सर्दी के मौसम में ज़्यादातर लोगों को परेशान करने वाले सर्दी जुकाम के विषय में चर्चा करेंगे। जिसको भी इस तरह की समस्या है, नाक से लगातार पानी बह रहा है, सर्दी जुकाम नज़ला बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है, बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, उन लोग छोटा सा प्रयोग करें। दालचीनी, सौंठ और छोटी इलायची, इन तीनों को बराबर मात्रा में लेकर, जैसे 20 ग्राम दालचीनी लिया तो 20 ग्राम सौंठ और 20 ग्राम ही छोटी इलायची, इन तीनों को बराबर मात्रा में लेकर पीस कर कूट कर इसका 5 ग्राम चूर्ण 1 गिलास पानी में डाल के उबालें। जब पानी आधा रह जाए तो इसको छान के, कोई मीठा गुड़, चीनी नहीं मिलाना है, थोड़ा सा गुड़ या मिश्री या खांड, इस तरह का, मिश्री का प्रयोग ना करें क्योंकि मिश्री भी थोड़ा ठंडा होता है। इस तरह का मीठा कोई और मिला के और सुबह शाम खाली पेट इसका प्रयोग करें। उसके कुछ देर बाद तक कुछ भी खाएं पिएं नहीं। बहुत ही चमत्कारिक परिणाम है, तुरंत ही इसका असर दिखेगा। अगर आपने जैसे सुबह एक बार पिया तो दोपहर से इसका असर दिखना शुरू हो जाएगा, शाम तक सर्दी आपकी छू मंतर हो जाएगी, बिल्कुल फिट हो जाएंगे आप। 2 दिन के अंदर एकदम सर्दी गायब हो जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार आप सभी को।